ગુજરાતમાં ત્રીજા તબક્કાની ચૂંટણીને લઈને પ્રચાર યુદ્ધ શરૂ થઈ ગયું છે કેન્દ્રીય નેતાઓ સહિતના સ્ટાર પ્રચારકો પ્રચારમાં એડી ચૂંટીનું જોર લગાવી રહ્યા છે ત્યારે દેશના સંરક્ષણ મંત્રી પંદર લોકસભા બેઠકના ભાવનગર ખાતેના લોકસભાના ઉમેદવાર નીમુ બાંભળીયાના ચૂંટણી પ્રચાર અર્થે ભાવનગર પહોંચ્યા હતા સિંહોર ખાતે પહોંચેલા રાજના રાજનાથસિંહે નીમુ બાંભણીયાના સમર્થનમાં વિશાળ જાહેર સભાને સંબોધી હતી અને સભાને સંબોધતા તેમણે મોદી રાજમાં આંતરરાષ્ટ્રીય કક્ષાએ ભારતનું વજન વધ્યું હોવાનો હુંકાર કર્યો અને જણાવ્યું कि छैतालीस में भारत वैश्विक सत्ता में तेने कोई रोकी नहीं सके विकास की तीव्रता जो मोदी जी के नेतृत्व में इस भारत में देखने को मिली है मैं दावे के साथ कह सकता हूं आजाद भारत में किसी के नेतृत्व में विकास की यह तीव्रता हमको देखने को, को नहीं मिली आज सारे विश्व के राष्ट्राध्यक्ष टंके की चोट पर यह कहते हैं इंटरनेशनल फोरम अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कहते हैं यह इक्कीसवीं सदी दुनिया में यदि दे किसी देश की है तो हमारा आपका देश या भारत है जिसकी की इक्कीसवीं सदी है आए दिन आतंकवादी वारदातें होती थी कांग्रेस की हुकूमत में मैं याद दिलाना चाहता हूं आपको मुंबई की 2008 में मुंबई की बहुत बड़ी आतंकवादी वारदात आत हुई थी उस समय वहां के कांग्रेस के गृह मंत्री ने बोलते हुए कहा कहा तो कि इस प्रकार के आतंकवादी वारदातें तो देश में होती ही रहती है और यह सच भी है उस समय कई राज्यों में आतंकवादी वारदातें उसके पहले भी और बाद में भी हुई थी लेकिन बहरा भाई आज देखिए आज आपको आतंकवादी वारदात की हिंदुस्तान में कहीं देखने को और सुनने को नहीं मिलेगी छिटपुट यदि कोई घटना हो गई तो कश्मीर में हो गई लेकिन हमारे पड़ोसी देश को भी यह मालूम है वाला भारत नहीं रहा है भारत के अंदर वह ताकत है कि भारत सीमा के इस पार भी मार सकता है जरूरत पड़ी तो सीमा के उस पार भी जाकर भारत मार सकता है कांग्रेस ना नेता द्वारा अफवाहों वाला विवादित निवेदन मामले भाजपा ना प्रदेश प्रमुख सीआर पाटेले